हेलो फ्रेंड्स, लेट्स बी सी द थर्मल एक्सपेंशन ऑफ द बॉडी। तो यहाँ पे थर्मल एक्सपेंशन क्या है? तो वी नो दैट द सॉलिड लिक्विड एंड गैस इज एक्सपांड व्हेन वी रीच द टेम्परेचर ऑफ द मैटर्स। तो इफ वी इंक्रीज द टेम्परेचर ऑफ द बॉडी एट दैट टाइम the size of the body is changed, which is called the thermal expansion. तो हम यहाँ पे देखते हैं, तो हमारे पास कितने, तो तीन टाइप के थर्मल एक्सपेंशन हम यहाँ पे फेस करते हैं। फर्स्ट वन इज अ लीनियर एक्सपेंशन, इन विच वेन वी इंक्रीज द टेम्परेचर ऑफ द बॉडी एट दैट टाइम द चेंज इन लेंथ is a change which is called the linear expansion. If we change the surface area, if we increase the temperature of the body, then the surface area of the body is changed, then it is called the superficial expansion. And third one is a cube expansion or a cubical expansion, in which the volume of the body is changed with the change in the temperature, is called the cubical expansion or cube expansion. Okay friend, so here we see the three types of expansion. One is the linear expansion, superficial expansion and cubical expansion. Now let's we discuss the linear expansion coefficient, क्योंकि हमें स्पेसिफिक क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पे लीनियर एक्सपेंशन कोऑफिशिएंट को हम डिफाइन करते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि व्हेन वी चेंज द टेम्परेचर ऑफ द बॉडी एट दैट टाइम द चेंज इन द लेंथ इज अकर। तो ये जो लेंथ चेंज हो रही है, इस लेंथ को हम क्या कंसीडर करेंगे? तो हियर वी कंसीडर कंसीडर a body with length L, length L. If we increase delta T temperature, delta T temperature, then the length will be LS. Okay, now अब यहाँ पे हम देखते हैं, तो जो हमने बॉडी कंसीडर किया है, जिसका लेंथ कितना है, L है। If we increase the temperature delta T times, then delta T, then the new length is the L dash. So here, friends, we see the change in the length. Change in the length kya hua? So length, new length, L dash minus old length or original length. So original length kya hai hamari L. So L dash minus L gives the change in the length. The change in a length is depends on the change in a temperature. Change in a temperature. Okay. Also, the change in a length is depends on the length of the body. तो वो body की length पे भी depend करता है. तो now the total change from this. We can say that the change in the length L dash minus L is proportional to L into delta T. दोनों पे depend करता है, दोनों पे depend करता है, मतलब change in the length is proportional to original length or change in the temperature. So now L dash minus L is proportional to L into delta T. Now, L dash
minus L is equals to alpha into L into delta T, where alpha is called the linear expansion coefficient. Okay, so alpha को हम क्या कहेंगे? Linear expansion coefficient. Now here we subject the alpha. So alpha equals to हमको क्या मिलेगा? L dash minus L divided by L into delta T. L dash minus L divided by L into delta T. तो ये हमारा लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट है अल्फा. नाउ फ्रॉम दिस वी कैन डिफाइन द अल्फा. अल्फा क्या है? चेंज इन द लेंथ पर यूनिट लेंथ टू रेज द टेम्परेचर ऑफ 1 degree is called the linear expansion coefficient. तो जिसपे से हम लिख सकते हैं change in length divide by original length into change in temperature. तो ये हमको मिलेगा अल्फा, लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट. सेम एज हम यहां पे देख सकते हैं सेकेंड सुपरफिशियल एक्सपेंशन या सरफेस एक्सपेंशन कोएफिशिएंट. तो यहां पे expansion जिसमें यहां पे क्या होगा फ्रेंड्स कि जैसे हमने लीनियर एक्सपेंशन में देखा तो लीनियर एक्सपेंशन में क्या वैल्यू हो रहा था? लेंथ वैल्यू हो रही थी उसके साथ बाकी के जो दो पैरामीटर्स है सरफेस है वॉल्यूम है उसको हम यहां पे निग्लेक्ट करते हैं. सिर्फ हम किस पे फोकस करते हैं? लेंथ पे फोकस करते हैं, मतलब उसकी ब्रेथ और हाइट को हम यहाँ पे कंसीडर नहीं करते. जब हम सरफेस या सुपरफिशियल एक्सपेंशन की बात करते हैं तो हम वहां पे उसका सरफेस एरिया की चेंज की बात करेंगे. तो नाउ कंसीडर द बॉडी विद सरफेस एरिया एस. यहाँ पे हम सरफेस एरिया क्या कंसीडर करेंगे फ्रेंड्स? एल. If we increase delta T temperature, then the surface area will be S dash. सिर्फ यहाँ पे आपको क्या करना है? Length की जगह पे surface area और L की और L dash की जगह पे S और S dash put करना है. तो now from that हम यहाँ पे अगर लिखते हैं तो consider body with area S. If we increase delta T temperature. Then new area will be S dash. New area हमको क्या मिला? S मिला. Okay, so now here change in a surface area new minus original. So S dash minus S is proportional to किस पे depend करेगा? Change in a temperature and original surface area.
तो एस डैश माइनस एस इज प्रोपोर्शनल टू डेल्टा टी एंड प्रोपोर्शनल टू एस. तो फ्रॉम दिस एस डैश माइनस एस इज प्रोपोर्शनल टू एस इनटू डेल्टा टी. तो यहां पे फ्रेंड्स हमें एस डैश माइनस एस मतलब चेंज इन सरफेस एरिया इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू सरफेस एरिया इनटू चेंज इन टेम्परेचर मिल रहे हैं. नाउ चेंज इन सरफेस एरिया तो यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हम पुट करते हैं. तो फॉर अ सरफेस एरिया सुपरफिशियल एक्सपेंशन कोएफिशिएंट हमको क्या मिलेगा बीटा बीटा इंटू एस इंटू डेल्टा टी. तो यहाँ पे हमारा बीटा क्या हो गया सरफेस एक्सपेंशन कोएफिशिएंट कोएफिशिएंट बीटा को सब्जेक्ट करते हैं तो हमको यहां पे क्या मिलेगा एस डैश माइनस एस अपॉन एस इनटू डेल्टा टी. तो फ्रेंड्स हमको यहां पे एक लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट जिसको हम क्या बोलते हैं अल्फा. सेकेंड सरफेस एक्सपेंशन कोएफिशिएंट जो हमारा क्या है बीटा है. ओके तो यहां पे अल्फा और बीटा दो हमको मिले. यहां पे बीटा को अगर हम डिफाइन करते हैं तो बीटा क्या होगा सेम एज जैसे हमने यहां पे अल्फा को डिफाइन किया है. तो चेंज इन सरफेस एरिया चेंज इन सरफेस एरिया डिवाइड बाय ओरिजिनल एरिया क्रॉस चेंज इन टेम्परेचर. तो ये हमको मिल जाएगा सरफेस एक्सपेंशन कोएफिशिएंट. नाउ फ्रेंड्स थर्ड हम डिफाइन करते हैं क्यूबिकल या क्यूब एक्सपेंशन कोएफिशिएंट. ओके तो यहां पे क्यूब या जिसको हम बोलते हैं वॉल्यूम एक्सपेंशन कोएफिशिएंट. तो क्यूबिकल एक्सपेंशन कोएफिशिएंट. तो यहां पे फ्रेंड जैसे सरफेस में हमने बात की लेंथ और ब्रेथ की तो यहां पे क्या हो जाएगा क्यूब है मतलब क्या हो जाएगा लेंथ ब्रेथ एंड हाइट तीनों पैरामीटर्स यहां पे वेरी होते हैं. लेंथ ब्रेथ एंड हाइट मतलब हमारी बॉडी का वॉल्यूम हो जाएगा. तो यहां पे जब बॉडी का वॉल्यूम चेंज होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं क्यूबिकल एक्सपेंशन. तो इसके कोएफिशिएंट हम यहां पे देखते हैं तो फॉर अ क्यूबिकल एक्सपेंशन कंसीडर बॉडी विथ वॉल्यूम V. If we increase temperature, if we increase temperature delta T, then new volume will be Vs. तो हमें यहां पे नया वॉल्यूम क्या मिल रहा है Vs मिल रहा है. तो फ्रॉम दिस चेंज इन वॉल्यूम Vs माइनस V प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा चेंज इन टेम्परेचर सेम एज Vs माइनस V इज
also proportional to volume of the body. जितना वॉल्यूम ज्यादा होगा उतना उसका चेंज भी क्या होगा, ज्यादा होगा. तो यहाँ पे विडेस माइनस वी प्रोपोर्शनल टू वी इनटू डेल्टा टी. तो नाउ यहाँ पे वॉल्यूम का चेंज हमको क्या मिल रहा है, विडेस माइनस वी प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम इनटू चेंज इन द टेम्परेचर. प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, तो वॉल्यूम एक्सपेंशन या क्यूबिकल एक्सपेंशन कोएफिशिएंट गामा इनटू वॉल्यूम वी डेल्टा टी. तो यहाँ पे गामा हमारा क्या है, तो क्यूबिकल एक्सपेंशन एक्सपेंशन कोएफिशिएंट गामा हमारा क्या है, क्यूबिकल एक्सपेंशन कोएफिशिएंट. ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे गामा हमको डिफाइन करना है, तो गामा हम क्या ले सकते हैं, तो चेंज इन अ वॉल्यूम विडेस माइनस वी बाय वी इनटू डेल्टा टी. तो यहाँ पे हमें गामा इक्वल्स टू विडेस माइनस वी अपॉन वी इनटू डेल्टा टी मिलेगा. तो यहाँ पे गामा को हम डिफाइन करते हैं, तो गामा इक्वल्स टू change in volume to the original volume plus change in temperature. हमको मिलेगा. तो फ्रेंड्स हमारे पास तीन कोएफिशिएंट है, लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट, सरफेस एक्सपेंशन कोएफिशिएंट एंड क्यूबिकल एक्सपेंशन कोएफिशिएंट. तो यहाँ पे हमें और एक चीज भी हम यहाँ पे ले सकते हैं, दैट इज द डेंसिटी ऑफ द चेंज इन अ डेंसिटी या चेंज इन डेंसिटी हम यहाँ पे ले सकते. तो यहाँ पे वॉल्यूम भी अगर हम देखें, तो वॉल्यूम हमारे पास क्या है, तो वॉल्यूम इसको जब हम सब्जेक्ट करते हैं तो विडेस इक्वल टू वी, ये माइनस वी है इस साइड चला जाएगा, प्लस वी हो जाएगा, वी कॉमन हो गया, तो वन प्लस गामा इंटू डेल्टा टी. ओके, अब यहाँ पे फ्रेंड्स हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं, चेंज इन डेंसिटी, डेंसिटी की बात करते हैं. चेंज इन डेंसिटी, तो डेंसिटी हमारी क्या होगी, हमको यहाँ पे वॉल्यूम दिया है, तो डेंसिटी क्या होता है, मास पर वॉल्यूम. तो वॉल्यूम को अगर हम सब्जेक्ट करते हैं तो हमको क्या मिलेगा, मास और डेंसिटी. यहाँ पे वॉल्यूम भी डेस है, तो हम यहाँ पे क्या ले रहे हैं, डेंसिटी रो डेस. मास तो उसका चेंज होने वाला नहीं है, मास जो है वो रिमेन कांस्टेंट. तो वॉल्यूम यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, मास पर डेंसिटी रो, वन प्लस गामा इनटू डेल्टा टी. तो मास पर डेंसिटी रो डेस इक्वल्स टू मास पर रो, वन प्लस गामा इनटू डेल्टा टी. मास यहाँ पे कैंसल हो जाएगा, तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम रो डेस इक्वल्स टू रो इनटू वन प्लस गामा इनटू डेल्टा टी, उसकी पावर हम क्या ले सकते हैं, माइनस वन. इसको क्या किया, वन अपॉन रो डेस है, उसको इन्वर्स कर दिया. वन अपॉन रो डेस को जब हम इन्वर्स करते हैं तो यहाँ पे पावर क्या है, वन है, वन की पावर क्या हो जाएगी, माइनस वन हो जाएगी. तो जहां पे हमको डेंसिटी रो डेस इक्वल्स टू रो इनटू वन माइनस गामा इनटू डेल्टा टी मिलती है, जो हमें यहाँ पे ध्यान में रखना है. ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हम लीनियर एक्सपान
expansion, surfacial expansion, surface expansion, क्यूबिकल एक्सपेंशन एंड चेंज इन डेंसिटी देख सकते हैं जो हमें यहाँ पे ध्यान में रखना है. ओके, नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं कि हाउ वी रिलेट द लिनियर एक्सपेंशन, सरफेस एक्सपेंशन एंड क्यूबिकल एक्सपेंशन, इसको हम कैसे रिलेट कर सकते हैं, वो रिलेशन भी हमको एमसीक्यू के लिए ध्यान में रखना है. तो we see the relation between the linear expansion coefficient, surface expansion coefficient and cubical expansion coefficient. मतलब relation between alpha, beta and gamma. Okay. हम यहाँ पे अल्फा बीटा गामा का रिलेशन लेते हैं जो आपको ध्यान में रखना है. ओके फ्रेंड्स, तो हियर वी कंसीडर वन क्यूब विद द वॉल्यूम वी एंड लेंथ एल. मतलब हमने एक ऐसा क्यूब कंसीडर किया जिसकी सारी लेंथ क्या है, लेंथ ब्रेथ एंड हाइट, जिसको हम क्या कंसीडर कर रहे हैं, एल कंसीडर कर रहे हैं. तो नाउ volume of body is the volume sari length width and height sab as consider here friends. To hamara volume yahan pe kya ho jayega, length into breadth into height, matlab l into l. To wo kya ho jayega, l cube ho jayega. तो हमने यहाँ पे इसको कंसीडर कर लिया एल क्यूब, कि जो हमें यहाँ पे जो बॉडी हमने कंसीडर किया उसका वॉल्यूम मिल जाए. ना चेंज इन वॉल्यूम, क्योंकि जैसे ही हम इसको टेम्परेचर देते हैं, हीट करते हैं, तो इसका वॉल्यूम चेंज हो जाएगा. वॉल्यूम चेंज होगा मतलब क्या चेंज हुआ, इसका जो लेंथ ब्रेथ एंड हाइट है वो चेंज हुआ. लेंथ ब्रेथ एंड हाइट तो हमने क्या कंसीडर किया है, एल कंसीडर किया है. तो ना यहाँ पे न्यू वॉल्यूम ऑफ बॉडी अगर हम कंसीडर करते हैं, ऑफ बॉडी इज विडेस, उसको हमने क्या कंसीडर किया, विडेस. तो विडेस, तो यहाँ पे न्यू लेंथ भी क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, एल डैश. तो हमारा वॉल्यूम विडेस क्या हो जाएगा, एल डैश क्यूब. हमारा वॉल्यूम विडेस क्या हो जाएगा, एल डैश क्यूब. तो हमने इसको एल डैश क्यूब कंसीडर कर लिया. नाउ अब यहाँ पे हम जो एल डैश है, यहाँ पे फ्रेंड्स हमको एल डैश पता है, एल डैश माइनस एल इक्वल्स टू क्या है, अल्फा एल इंटू डेल्टा टी. जिसपे से हम यहाँ पे एल डैश को अगर कंसीडर करते हैं इसमें से, तो एल डैश माइनस एल इक्वल्स टू अल्फा एल इंटू डेल्टा टी. तो जिसपे से एल डैश हमको क्या मिलेगा, माइनस एल इस साइड चला गया, एल कॉमन हो जाएगा, एल इंटू वन प्लस अल्फा इंटू डेल्टा टी हमको यहाँ पे मिलेगा. नाउ फ्रेंड्स वॉल्यूम हमारा क्या है, तो वॉल्यूम हमने यहाँ पे एल डैश तो कंसीडर कर लिया, एल डैश हमको मिल गया. वॉल्यूम वी डैश हमारा क्या था, एल डैश क्यूब. तो हम यहाँ पे इसको एल डैश क्यूब कंसीडर करते हैं, तो हमारा वॉल्यूम वी डैश क्या मिल जाएगा, वी डैश इक्वल्स टू Vds equals to L dash cube, मतलब L cube 1 plus alpha into delta T, 1 plus alpha into delta T का cube हो जाएगा. Okay friends, L dash cube है तो हमने यहाँ पे L dash को cube कर लिया, तो L cube into 1 plus alpha into delta T का cube हो जाएगा. तो यहाँ पे इसको अगर हम एक्सपांड करते हैं, एल क्यूब इन ब्रैकेट 1 प्लस 3 अल्फा इंटू डेल्टा टी प्लस 2 अल्फा स्क्वायर
into delta t square plus alpha cube into delta t cube. ये 1 plus alpha into delta t का whole cube है. a cube plus यहाँ पे 3 alpha square into delta t square. ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हम देखते हैं, तो 1 plus 3 alpha delta t plus 3 alpha square into delta t square plus alpha cube into delta t cube हमको यहाँ पे मिल रहा है. Now friends, we know that alpha is a very small value. जैसे कि हम किसी मेटल के लिए लेते हैं, तो ये वैल्यू हमको क्या मिलेगी, इन द पावर ऑफ 10^-5, 10^-7. तो उसका भी स्क्वायर करते हैं और उसका भी क्यूब करते हैं हम यहाँ पे, तो वो वैल्यू क्या हो जाएगा, वेरी नॉमिनल वैल्यू हमको यहाँ पे मिलेगा. अब जब ये बहुत नॉमिनल वैल्यू हमको यहाँ पे मिल रहा है, जिसका मतलब क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हमको ये विडेस जो है, विडेस इक्वल्स टू एल क्यूब इंटू 1 प्लस 3 अल्फा इंटू डेल्टा टी हमको मिलेगा. दैट मीन्स कि जो हायर टर्म्स है, हायर पावर टर्म्स है, उसको हम क्या करते हैं, निग्लेक्ट कर देते, ऑमिट कर देते. तो यहाँ पे हमें सिर्फ मिलेगा विडेस इक्वल्स टू एल क्यूब इन अ ब्रैकेट 1 प्लस 3 अल्फा इंटू डेल्टा टी. नाउ फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हमको वॉल्यूम विडेस तो मिल गया, तो विडेस इक्वल्स टू एल क्यूब क्या है, एल क्यूब हमारा क्या है, तो एल क्यूब हमारा वी है, वॉल्यूम वी है. तो विडेस इक्वल्स टू एल क्यूब की जगह पे हम क्या पुट करते हैं, वॉल्यूम वी पुट करते हैं. तो वी 1 प्लस 3 अल्फा इंटू डेल्टा टी हमको यहाँ पे मिलेगा. नाउ अब हम यहाँ, हमें यहाँ पे पता है कि विडेस माइनस वी अगर हम लेते हैं, तो यहाँ पे हमको क्या मिलेगा, विडेस माइनस वी इक्वल्स टू गामा इंटू वी इंटू डेल्टा टी. तो फ्रेंड्स, इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं, तो विडेस माइनस वी इक्वल्स टू 3 अल्फा वॉल्यूम वी इंटू डेल्टा टी, 3 अल्फा वॉल्यूम वी इंटू डेल्टा टी. जबकि विडेस माइनस वी क्या है, तो विडेस माइनस वी इज अ गामा. नाउ हियर पुट हियर विडेस माइनस वी इज इक्वल्स टू गामा इंटू वी इंटू डेल्टा टी. इसको 1 दे दो, इसको 2 दे दो. नाउ फ्रॉम द इक्वेशन 1 एंड 2 दोनों को जब हम कंपेयर करते हैं, तो गामा वॉल्यूम वी डेल्टा टी इज इक्वल्स टू 3 अल्फा वॉल्यूम वी इंटू डेल्टा टी हमको मिलेगा. वॉल्यूम डेल्टा टी कैंसिल, मतलब गामा इक्वल्स टू 3 अल्फा. तो जब हमने क्यूबिकल एक्सपेंशन कोएफिशिएंट को लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट के साथ कंपेयर करते हैं, तो वो हमको क्या मिलता है, गामा इक्वल्स टू 3 अल्फा. सेम एज जब हम यहाँ पे सुपरफिशियल या सरफेस एक्सपेंशन को लीनियर से कंपेयर करते हैं, तो सरफेस का आपको याद है कोएफिशिएंट क्या है, बीटा. ओके, बीटा. और वॉल्यूम में कितनी साइड थी फ्रेंड्स, लेंथ ब्रेथ एंड हाइट, 3 साइड, क्यूब एल क्यूब. जबकि सरफेस हम लेते हैं, तो सरफेस में क्या होता है, लेंथ और ब्रेथ. तो जब यहाँ पे लेंथ और ब्रेथ है, मतलब एल स्क्वायर, स्क्वायर होगा तो यहाँ पे क्यूब था तो 3 आया, स्क्वायर है तो क्या आएगा, 2 अल्फा. तो बीटा इक्वल्स टू 2 अल्फा हमको मिलेगा. नाउ फ्रॉम दिस 1 और 2, ये दोनों फॉर्मूला पे से हम कह सकते हैं कि गामा बाय 3 बीटा बाय 2 इक्वल्स टू अल्फा बाय 1. तो हम यहाँ पे ये रिलेशन को हमें ध्यान में रख
3 equals to beta by 2 equals to alpha by 1 जिसपे से हम linear expansion, superficial expansion और volume expansion को relate कर सकते हैं। और एक चीज यहाँ पे आपको जो density का जो formula है वो भी आपको ध्यान में रखना है। ओके फ्रेंड्स, इसपे से इजी क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। सिर्फ रिलेशन आपको याद हो गया, रिलेशन याद हो गया तो आप उसपे से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। ओके, थैंक यू।